प्रभु ये टेढ़े मेढ़े लोग कौन हैं? ये सभी जनवरी में पैदा होने वाले मनुष्य हैं। ओह, तो बताइए प्रभु इनमें क्या क्या क्वालिटीज डालनी है? शक्ल? ठंड बहुत है, जैसी भी टेढ़ी मेढ़ी बनती है जल्दी जल्दी में बना दो। प्रभु पैसा? पैसा दे दो, परंतु केवल जीने योग्य है, अपना एक भी शौक पूरा न कर पाए। प्रभु दिमाग? दिमाग दे दो, परंतु केवल चुटकी भर। ओह प्रभु करियर? करियर ना ये अपना बनाए न अपने दोस्तों का बनने दे। प्रभु लव लाइन? जला दो। जला दी। अरे हम लकड़ी जलाने की बात कर रहे थे क्योंकि ठंड बहुत है, परंतु अब तुमने लव लाइन जला दी है तो कोई बात नहीं। तथास्तु।